थोड़ा सा क्लॉकवाइज, एंटी क्लॉकवाइज। ये तो हम सेल्फ कर सकते हैं। ये देखिए पेट पूरा हल्का हो गया। अदरवाइज हम क्या कर सकते हैं, ये जो हाथ है, जो इंडेक्स उंगली है पहली और अंगूठा, इसके बीच का जो हिस्सा है ना, इसको भी अपन यहाँ से फ्री कर देंगे। ये देखिए, ये सब ट्रिगर पॉइंट्स है सर, एक रिमोट का सा काम करेंगे ये। ओके। ये देखिए यहाँ ये दबाया, फिर हाँ। इसके साथ में हम एल्बो पे आ गए, एल्बो की जो क्रीज लाइन है ठीक है। इसको हमने दबाया। ठीक है। तीसरा हम यहाँ एक्सला पे आ गए, ये वाला, ये तीनों पॉइंट यहाँ हाथ में आ गए हमारे। इसके साथ में सेम हमारे पैर में 3 पॉइंट आ गए। ये जो ये टखना है, टखने के हम अंदर एक गिटार जैसा बजेगा, देखिए यहाँ से ये गिटार जैसा बजा। सेम ऐसा ही एक गिटार जैसा हमारे घुटने के अंदर की तरफ यहाँ बजेगा, ये बजा। और तीसरा जो है ना, ये यहाँ पेल्विक पे आ गया, जो मैंने अभी आपको बताया था, ये वाला। ये देखिए, बेटर है पेट को मसलने की बजाय हम ये करें तो ज़्यादा बेटर। पेट को बहुत मालिश नहीं करनी, तेल लगा के ज़्यादा मालिश नहीं करनी। ये देखिए, अब देखिए आप, पेट आपका बिल्कुल